आज वर्कशॉप में आई है ये पावरफुल जावा बाइक। इसमें हम करने जा रहे हैं टाइमिंग चेन का काम, क्लच प्लेट रिप्लेस और शिम एडजस्टमेंट। इंजन से आवाज आ रही थी और पिकअप भी थोड़ा कम था, इसलिए पूरा सिस्टम चेक करके टाइमिंग चेन सेट करेंगे और नई क्लच प्लेट डालेंगे। प्रॉपर शिम एडजस्टमेंट से इंजन स्मूथ चलेगा और परफॉर्मेंस भी बढ़ेगी। वीडियो को एंड तक जरूर देखिए, पूरा प्रोसेस दिखाएंगे स्टेप बाय स्टेप। अब इस बाइक की क्लच प्लेट निकाल रहे हैं, आगे बने रहे वीडियो में। अब हम इस बाइक का सेम गैप चेक कर रहे हैं। अब हम कैमशाफ्ट को खोल रहे हैं।
मैम सैम को निकाल रहे हैं, नेक्स्ट पार्ट जल्द आएगा।